एक शहर में एक बूढ़ा आदमी रहता था, नाम था दयानंद। वह हर सुबह अपनी छोटी सी बालकनी में बैठकर लोगों को आते जाते देखा करता। उसकी सफेद दाढ़ी और धीमी चाल देखकर सब उसे दादाजी कहकर बुलाते थे। एक दिन बारिश शुरू हो गई और सड़क पर एक छोटा बच्चा भीगता हुआ स्कूल जा रहा था। दयानंद ने उसे आवाज दी, बेटा छतरी ले लो, ठंड लग जाएगी। बच्चे ने कहा, लेकिन मैं इसे कैसे लौटाऊंगा। दयानंद मुस्कुराए, जब भी बड़े हो जाओ किसी और की मदद कर देना, वही लौटाना है। बच्चा छतरी लेकर भाग गया और दयानंद की आंखों में चमक आ गई। उन्हें खुशी थी कि शहर की भीड़ में भी दयालुता की जगह अभी बाकी है।